जैसे ही ये आदमी ट्रक से बाहर निकलने वाला था, अचानक से उस ट्रक में आग लग गई। देखो उसके बाद क्या हुआ। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि आग लगी क्यों। कारण जानने से पहले अगर आप चैनल पे नहीं होते चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। दरअसल इसके पीछे की वजह स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। ये इलेक्ट्रिसिटी दो चीजों को आपस में रगड़ने से प्रोड्यूस होती है। जब ये बंदा ट्रक के अंदर था तो इसके और कॉटन के बीच में फ्रिक्शन होने के कारण इसके अंदर इलेक्ट्रिक स्टैटिक चार्ज इकट्ठा हो गया और जैसे ही इसने ट्रक के मेटल को टच किया तो इसके अंदर का सारा चार्ज मेटल में ट्रांसफर हो गया, जिस वजह से वहां पर एक स्पार्क हुआ और कॉटन के बंडल में आग लग गई।